करें आप। गुड इवनिंग एवरीवन एंड वेलकम टू द वेरी लास्ट वीक ऑफ द कल्चर फॉर ऑल फेस्टिवल. वी स्टार्टेड दिस फेस्टिवल इन जनवरी 2021 एंड आफ्टर ऑलमोस्ट अ ईयर लॉन्ग सेलिब्रेशन टुडे इज द लास्ट इंटरेक्टिव सेशन ऑफ दिस डिजिटल फेस्ट. द फेस्टिवल सपोर्टेड बाय टाटा टेक्नोलॉजीज हैज बीन पुट टुगेदर टू सेलिब्रेट द रिलीज ऑफ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इंटरक्टिव multilingual open access digital cultural map by Sahapedia called map.sahapedia.org. Before we start today's exciting conversation, let us give you a glimpse of our new platform. Thank you.
You can learn and explore our neighborhoods in a whole new way through this new interactive platform. So do browse when you have time. Coming back to today's session, Alipura, titled Varanasi in the original Hindi by novelist Gyan Chaturvedi, is based in the village of Alipura in the Jhansi district that portrays the Dubey family in the 1960s. It is a story of a widowed mother, her four sons, her daughter, and their relentless zeal to pursue their dreams. In today's conversation, we will learn more about the book's fascinating characters, plot, and scenes of place. Before we begin, let me introduce you to the speakers. Gyan Chaturvedi is a Hindi language writer known for his novels Varanasi and Narak Yatra. He started writing in the 1970s with his first published work being Dharma Yoga. This was followed by several books and prestigious awards, including the Padma Shri, India's fourth highest civilian award in 2015. Tali Shrey is one of the founding partners of TRS Law Offices and has also appeared before the Supreme Court of India. She spearheads the acclaimed www.girlsgotanote.in, conducts heritage walks, and is a certified open water diver. Welcome both. It's a pleasure to have you with us today. Talish, I now pass the baton to you. Thank you, Sayali, and thank you, Gyanji. Of course, a lot of people are not aware that Gyanji is actually a doctor and he continues to practice. And thank you so much, sir, for taking out time for talking about a book which was written by you very many years ago, decades ago. In fact, I remember reading the book way back in the early 2000s, because it came almost like a storm in terms of Hindi literature of samay mein. And today we have a translated version that is available. And as Gyanji and I were discussing, it is a version that has been able to sort of capture the essence and spirit in terms of the fact that you can almost sense Bundelkhand coming to your own living rooms or studies if you were to read Alipura. But Gyanji, to start with, I really wanted to understand, here is a book which focuses on the domestic narrative of Ammaji and her four sons and one daughter and one Mamaji and all the other myriad characters that are around there. It is a domestic setting, and it also juxtaposes and looks very closely at a lot of things that are there socially. So whether we are talking about caste hierarchies or we are talking about religion, badi barikta se aapne usko dekha hai aur usko microscopically examine kiya hai. So I really wanted to understand ki yahan pe, how do you classify this book? Is it a social commentary? Is it a gharelu kahani hai? आप उसको कैसे क्लासिफाई करेंगे इस नॉवेल को? ये जो क्लासिफिकेशन है, ये आलोचकों का काम है कि हम इसे किस कैटेगरी में रखें। लिखते टाइम हम कहीं नहीं तय करते और हम तो वास्तव में बाद में भी तय नहीं करते। जैसे शुरू में मैंने खुद इसको कहा कि ये व्यंग उपन्यास, ये सटायरिकल नॉवल। ग्रेजुअली मैंने पाया कि लोगों ने सटायर को दे है एसोसिएटेड में। फर्स्ट नॉवल नरक यात्रा वाज अबाउट what are the misdeeds and what are the exactly sorry kuch samay kya tha connectivity mein thoda sa issue hai ha kuch gadbad hua main ek minute main I will just see kuch gadbad hua aa gaya sorry mere jaisa aadmi wapas la diya to bahut badi baat मुझे लगा था गई मीटिंग गया पानी में। तो व्यंग को जोड़ा गया है कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, इट इज एंटी एस्टेब्लिशमेंट राइटिंग इज ऑल अबाउट व्हाट सटायर इज। सो मैंने ये सोचा था जब इस नॉवल को शुरू किया, मेरा नरक यात्रा इज ऑल अबाउट द हॉस्पिटल। हॉस्पिटल बदमाशियां चलती हैं, हॉस्पिटल में जो कहा कुछ जाता है, होता कुछ है, भगवान है, डॉक्टर वगैरह वगैरह, उससे लेके वास्तव में क्या है, वो एक ब्लैक कॉमेडी जैसी थी। उस पर भी एक फिल्म प्रस्तावित है और उसका मैंने वो लिखी है, स्क्रिप्ट लिखी है और उसका अनुवाद भी इंग्लिश में ऑलरेडी एक प्रभु जोशी करके, हिंदी बहुत बड़े राइटर थे, उनका बेटा है, उसने अनुवाद किया है और वो अनुवाद अभी नियोगी बुक्स छापने वाली है। हाँ,
तो वो बहुत खूबसूरत अनुवाद उन्होंने किया है उसका, तो वो आएगा बाद में। तो अब मैंने जब ये नॉवल लिखा था तो मेरे मन में था कि नहीं, व्यंग का दायरा बढ़ना चाहिए। सटायर इज नॉट अबाउट अटैकिंग द एस्टेब्लिशमेंट्स एंड सम हैबिट्स ऑफ द सोसाइटी विच नीड टू बी रिव्यूड एंड अटैक्ड इफ दे आर रॉन्ग। ये बात थी मेरे मन में कि नहीं, यही सब कुछ हमारे व्यवहार में भी तो है, हमारे रिलेशंस में भी है। हम रिलेशन में कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। हमारे जो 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 चीजें डिस्क्रिपेंसीज हैं रिलेशन में, उन पर कहीं तो इसका दायरा बढ़ा के मैंने हमारे व्यक्तिगत जीवन में, संबंधों में, मैं लेके आया इसको, व्यंग को वहां तक लाया। तो मैंने पहले से व्यंग उपन्यास का, फिर ये होते होते जब आया, उसके बाद अपने हर एक ने अपने तरह से, अब तो उसके उपन्यास करके ही पब्लिशर भी कहता है, हम भी कहते हैं इसे व्यंग उपन्यास का, हम कोई जिद नहीं करते इसको व्यंग उपन्यास कहा जाए। ये जीवन को देखने का जैसा, और उपन्यास में कहूंगा जैसा गोदान है, गोदान भी प्रेमचंद का, मैं गोदान बड़े आदमी है, वो बड़े लेखक है, उनसे तुलना नहीं कर रहा, पर जो गोदान का विषय है वो मेरा इसका विषय, वो परिवार है, माँ है, उसके सपने हैं, उन सपने के टूटने की कहानी है बेसिकली। इट्स ए ट्रेजिक कॉमेडी, अगर आप इसे कॉमेडी कहेंगे तो ट्रेजिक कॉमेडी है, और ये मूलतः संबंधों में, पारिवारिक संबंधों में, और उसके जस्टापोज करते हैं आप पूरी सोसाइटी को, जो सोशल चीजें उसको मिला के जो पिक्चर बनती है, कि दोनों एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं, दोनों एक दूसरे को, वो मैंने करने की कोशिश क्या की, लिखना शुरू किया तो वो होता गया। कभी कोशिश करके आप ये काम नहीं कर सकते, लिखना है, अभिनय है, कॉमेडी है, खासकर जैसे हम कहते हैं ना कि अगर आप कॉमेडी कर रहे हैं तो कॉमिक टाइमिंग अगर आपकी 100% नहीं है तो कॉमिक नहीं बचा, वो खत्म हो जाएगा, वो हास्य ना बन के हास्यास्पद हो जाएगा, सो लोग हंसेंगे आप पर कि आप ये क्या कर रहे हैं। तो आपको सहज तरह से वो कहानी यूं चलती चली जाए और आप कह डालें, उस तरह की कहानी कहने की कोशिश की है। मेरे मन में एक चरित्र था एक्चुअली, जो मैंने कहीं देखा था, अपने मामी को देखा था जो विधवा है जी, अब तो खैर नहीं है वो, और उनके बच्चे थे जो जिनको लेके उनके बड़े सपने, और उतना एक लाइन मेरे मन में थी कि एक माँ है और एक जिसके बड़े बड़े सपने और सपने टूटते हैं जी। तो ज्ञान जी, क्योंकि आपने अम्मा जी की बात करी, अम्मा जी जो है पहले पन्ने से आखिरी पन्ने तक हमने हमेशा अम्मा जी का रेफरेंस पाया, चाहे वो ये हो कि उनके क्या अरमान हैं और वो क्या कैसे हर रोज के कैसे अपनी जीवन व्यतीत कर रही हैं। अम्मा जी जो एक विडो थी, यंग विडो थी, जिनके सिर्फ बड़े लड़के ने देखा था अम्मा जी के जो भी साहब थे उसमें, लेकिन हम दो चीजें अम्मा जी के कैरेक्टर में जो बहुत विशेष आई, एंड दैट इज इन जक्सटापोजिशन टू द अदर कैरेक्टर्स इफ यू आर टू लुक एट इट। हमें ये पता है कि किसी भी समय चंदू भाई साहब के दिमाग में क्या चल रहा था, छुट्टन के दिमाग में क्या चल रहा था, क्या इमोशंस थे बिन्नू के जब लड़के आ रहे थे, देख रहे थे, निकल रहे थे, लल्ला के क्या इमोशंस थे जो बड़े ही बहुत ही सीधे थे कि वो या तो कुटते थे या किसी की कुटाई करा आते थे। लेकिन अम्मा जी का जो इमोशन है, एज मच एज अम्मा जी इज डिस्क्राइब्ड इन डिटेल कि वो दिनचर्या उनकी क्या रही, हमें कभी उनकी इमोशन पे कोई, वी कुड ऑलवेज इन्फर हर इमोशन, उनकी एस्पिरेशंस को हम जान सकते थे, लेकिन अम्मा जी के ऊपर क्या बीत रही है वो कभी पता नहीं चला। वो कभी कुछ उसमें उस पे जो है आपने अंदर में कभी नहीं डाला, वो क्या पर्पसली था या वैसे ही कैरेक्टर निकल के आया, उसके बारे में थोड़ा आप हमें इस विषय में बताएंगे। मैं हमेशा कहूंगा कि मौन भी बहुत बड़ा बयान है। जब आप हमेशा हर चीज कही नहीं जाती, there are things which are written between the lines and between the there is that space important है। तो ये इस कहानी की space है बीच में छूटी हुई, जो आप बात कर रहे हैं अम्मा की, अम्मा वो छत है जिसके नीचे सारी घटनाएं हो रही हैं। छत का description नहीं, पर ये छत ना होती तो ये घटना नहीं होती, ये घर ना होता तो ये परिवार ना होता। तो एक जैसे घर हमारा चुपचाप रहता है पर हमारे व्यक्तित्व का अभिन्न हिस्सा होता है, ये उस तरह से हम, अब आप अगर कल्पना करें घर में, आप अपने घर में कल्पना करिए, अगर आपके घर में एक बूढ़ी माँ है और बच्चे बड़े हो गए हैं और बच्चे की अपने बहुएं भी आ गई हैं, उस समय वो
उस औरत के मन में या उस आदमी के मन में, मैं आज उसको, मैं ग्रैंडफादर हो चुका, मेरे दोनों बच्चों की शादी हो चुकी, मैं उस जगह हूँ, मेरे बच्चे हर तरह से मेरे से रिलेटेड, पर कहीं ये थॉट कि मेरे मन में क्या चल रहा हो आमतौर पर बच्चों के मन में नहीं आएगा। ये है, हम मानते हैं कि वो तो है ही, मतलब ये जो घर में बुजुर्ग हैं ये तो है ही, ये तो है, तो कहानी में भी लगभग वही ट्रीटमेंट उनका है जो परिवार में वो ट्रीटमेंट है कि माँ है, माँ की परवाह करते तो सपने ही साकार नहीं हो जाते, तो माँ है और क्या सोच रही है इसकी परवाह ना छुट्टन को है, ना लल्ला को है, ना किसी को है। गुच्चन को बड़ा प्यार है माँ से, धार्मिक स्वभाव के हैं, पर अगर उस तरह से देखे तो उन्हें कंसर्न नहीं कि वो पास हो जाए, कोई नौकरी कर लें, वो कहीं नहीं है वैसा। जो माँ के कष्ट देख रहे हैं कि वो एक एक पैसे के लिए झींक रही है, उन्हें उससे मतलब नहीं है। तो ये माँ का नहीं आया है अगर, तो मैं ये कहूंगा कि हाँ, मैं मौन रह के माँ के बारे में बहुत सारी बातें कर रहा हूँ। ये हर एक जो चरित्र है ये माँ के बारे में किस तरह सोचता होगा ये उनकी बात है, माँ किस तरह उन चरित्रों को सोचती है। एक आध जगह है बहुत बढ़िया है, जब वो अपने चारों बच्चों की बात करती है, एक सीन है उसमें, वो कहती है अरे वो तो बहुत अच्छे हैं, अरे वो पढ़ नहीं पा रहे क्योंकि इनका ऐसा है, वो तो भगवान, वो चारों पांचों बच्चों के बारे में बड़े बड़े सपनों की बात करती है। जहां वो कई जगह औरत का जीवन ऐसा है, मैंने बहुत क्लोजली अपनी माँ को देखा था, अपनी पत्नी को देखता हूँ, जहां ग्रेजुअली वो अपने बारे में सोचना ही बंद करती है एक निश्चित जगह। वैसे तो शुरू से ऐसा होता है आमतौर पर, ये हिंदुस्तानी औरत है या बाहर की औरतों में नहीं जानता, और हम कितना भी लाख कह लें कि औरतें दुनिया बदल गई, औरतें आदमी एक हैं, ये कहने की बात जरूर है, पर जितनी चिंता एक माँ अपने बच्चों करती, बाप उस तरह से नहीं कर पाता, करता हो पर उस तरह से कर नहीं सकता, इज इनकेपेबल ऑफ डूइंग दैट, मुझे ऐसा लगता है। इसमें कुछ पिता बुरा मान सकते हैं जो सुन रहे होंगे, पर मैं कहूंगा कि वो एक इमोशनल लेवल पे जहां जाके माँ चिंता करती है, और जो उसके लिए बेटे का बीमार होना, मैं अपने डॉक्टर के तौर पे, मैं डॉक्टर हूँ, कार्डियोलॉजिस्ट हूँ बेसिकली मैं प्रैक्टिसिंग, मैं अपने जूनियर डॉक्टर्स को बताता था कि एक बच्चा आया रात में, दो दस्त लग रहे हैं उसको और माँ रोए धाड़ धाड़ मार कर रो रही है, अरे मर गया मेरा बच्चा, अरे बचाओ बचाओ, तो वो डांट रहा उसको बहुत जोर से कि तुम यार क्या कर रही हो, दो दस्त लगे, जरा सा बुखार है, आप तो हल्ला मचाए पूरे तूफान। तो मैंने उसको, मैं बाई डी पहुंच गया राउंड पे, तो मैंने उसको कहता बेटा इसका सबसे बड़ा उत्तर है कि वो माँ है, और इसलिए कोई रीजनिंग नहीं काम आएगी, ये इस थॉट में कोई रीजनिंग नहीं है कि यार दो दस्त हैं, उसे दो दस्त से मतलब थोड़ी है, अरे मेरा बच्चा बीमार कैसे हो गया, इससे वो उससे जो उथल पुथल है उसके मन में, उसका कोई बांध नहीं है, उसका कोई बांध नहीं। तो औरत बहुत, मैं उस औरत को हमेशा इस निगाह से मैंने देखा है, और आमतौर पर अपनी कलीग्स को, अपने जो दायरे में मेरे लड़कियां काम करती हैं, तो मुझे लगता है नहीं, माँ जो है ना बोलकर भी बहुत कुछ बोल रही है पूरे उपन्यास में, ये मेरा कहना है। तो आपकी शिकायत नहीं होनी चाहिए, आपको इस कला का हिस्सा बनने की कोशिश करिए कि इसमें माँ के विषय में मौन भी बहुत कुछ कह रहा है। ये बात तो है, क्योंकि उस मौन में ही हम सोचने लगते हैं कि अम्मा जी कहाँ गई हैं। लेकिन उसके अलावा आपने जो है गुच्चन का रेफरेंस दिया, और मुझे वो बड़ा ही फैसिनेटिंग कैरेक्टर लगते हैं, क्योंकि अगर देखा जाए तो हम सभी एक गुच्चन को जानते हैं जिसने जिंदगी का इतना बोझ ले लिया कि वो आगे बढ़े। एंड आई जस्ट वांट टू रीड एन एक्सट्रैक्ट फॉर आवर व्यूअर्स हु मे हैव गॉन थ्रू द बुक बट मे नॉट रिमेंबर। अम्मा'स एल्डेस्ट सन वाज कंसिडर्ड अ साधु बाय एवरीवन एंड राइटली सो गिवन हिज डीप इंटरेस्ट इन रिलीजन। प्रेयर्स एंड रिचुअल्स अब्सॉर्ब्ड हिम अटरली। Moreover, he did not have the usual vices, kept away from beedies and tobaccos, touched the feet of his elders, treated women with filial piety, applied himself to scripture reading, washed his eyes with trifala, wore a loincloth, kept up with the new issues of Kalyan, arose at pre-dawn hour of Brahma for a cold water bath, massaged his mother's feet at night, parted his hair straight down the middle, practiced yoga, despised men who styled their hair in a puff, accorded the highest place to celibacy, honored mendicants regarding anything new as a step towards moral breakdown, could reel off by heart the Durga Stotra, the Hanuman Chalisa and Shiv Stotra, and spent hours in the puja every day. This is why he was universally, or by the neighbors and acquaintances at any rate, considered a sadhu. So, Gyanji, jab ye description hum padhte hain, and of course it's very beautifully translated, ek cheez jo nazar aati hai isme ye hai ki agar आप किसी भी कैरेक्टर को उठाएं तो उसकी जो स्केच है
वो बहुत ही डिटेल्ड है, चाहे वो गुच्चन हो हु इज वन ऑफ द मेन प्रोटैगनिस्ट, या वो क्या कहते हैं चंदू भाई साहब के दोस्त हों जो आए थे शादी के समय और उन्होंने कोई बारात के पहले खाना भी खा लिया, और वो भी डिस्क्राइब किया गया है कि बारात के पहले उन्होंने कैसे खाना खाया और वो एक कमरे में जाकर के बैठ गए, उनको कोई लेना देना नहीं था, सिर्फ जब तक खाना उनका हो रहा था, मिष्ठान उनका चल रहा था तब तक था. सो हाउ डिड यू कम अबाउट दिस काइंड ऑफ नरेशन इन टर्म्स ऑफ ये जो एक एक डिटेलिंग है, क्योंकि बड़े सारे लोगों को देखना पड़ता है, बड़े सारे लोगों को ऑब्जर्व करना पड़ता है उसके लिए, तो वो मैं थोड़ा सा जानना चाहती थी, बिकॉज़ दिस इज अ लेवल ऑफ डिटेलिंग व्हिच इज ऑफन वेरी मिसिंग, और ये कहा जाता है कि रीडर्स अपनी इमेजिनेशन इस्तेमाल करें. मेरी सारी रचनाओं में, मतलब इसी में नहीं बल्कि जो लोग एक दो लोग जिन्होंने फिल्म के लिए अप्रोच किया है, बारामासी के लिए भी, नरक यात्रा के लिए, वो सबसे पहले ये कहते हैं कि पूरी फिल्म स्क्रिप्ट ऑलरेडी है क्योंकि इसमें सब कुछ डिटेल में लिखा है. मैं बहुत इसके उसके बारे में ही सोचना नहीं, करेक्टर को आपने करेक्टर को बहुत डिटेल किया. आप जब घटना का विवरण देते हैं देन यू गो इनटू सो मच डिटेल अबाउट व्हाट इज हैपनिंग अराउंड दैट द होल पिक्चर कम्स बिफोर आवर आईज कि व्हाट इज हैपनिंग, ऑलमोस्ट यू आर देयर. अब ये कैसे मैं करने लगा और मैंने क्या ऑब्जर्व किया, मैं तो बहुत बहुत चुप्पा जैसा आदमी माना जाता रहा हूँ हमेशा, बहुत कम बोलने वाला. मैं शादियों में भी जाता था तो बैठा रहता, पर मैं ऑब्जर्व करके मुझे वो सेलेंट पॉइंट कहीं गड़ जाते हैं दिमाग में, वो उस पूरे सीन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो मेरे साथ फिर जीवन भर रहते हैं. मैं तो बहुत याददाश्त नहीं रखता, मेरी समय की याददाश्त बहुत कम है कि 70 की घटना है कि 80 की घटना है, पर मेरे पास वो उस समय जो एक घटना घटी थी जो शादी में हुई थी जहां पर दूल्हा पहुंचा है और टीका हो रहा है उसका, वो घोड़े पे बैठा हुआ है, घोड़ा लीड कर रहा है, कहीं देखा होगा. अब वो जब आप लिखने लगे तो यूं आया, तो फिर वो पूरा ना कैसे वो आता है, वो मैं अपने ऊपर नहीं लेता, भगवान को इसका श्रेय. ज्ञान जी एक तो विजुअल है लेकिन दूसरा उसमें नैरेटिव में बड़ा ऑल्फैक्टरी सेंस भी है. पूरा जैसे झांसी का अलीपुरा जब एक्सप्लेन किया जाता है तो सवेरे के समय क्या होता है, कौन सी नाली बह रही होती है, कहाँ बच्चे बैठे हुए हैं, या जब आप स्टेशन से आ रहे हैं या बस स्टॉप पे गर्मी हुई है तो लू चल रही है तो गंदगी मची हुई है, तो ये इतना ऑल्फैक्टरी जो डिस्क्रिप्टिव ट्रेडिशन है उसका आपने कहीं से लिया है, या वो बिकॉज देयर इज दैट सेंस ऑफ क्रिएशन जहां आप एकदम इमर्स हो जाते हैं. मैं इसको ये कहूंगा, मैं आपको बोलूंगा, रंग भी गंध भी और वो लू भी चलने लगती जब मैं लिखता हूँ. और उसका जो हम कहते हैं, जैसे हिंदी के जो बहुत बड़े राइटर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जब लिखते हैं तो कहते हैं परक आया प्रवेश की कला अगर आप में नहीं है, तो परक आया प्रवेश की कला को मैं और आगे बढ़ाऊं. जैसे मैं अगर मेरे उपन्यास में गुच्चन है तो पहले मैं गुच्चन बन के ही सोचूंगा उस सीन को, मुझे पूरी तरह गुच्चन बन जाना चाहिए और तब मैं गुच्चन को डिस्क्राइब कर रहा हूँ, तो गुच्चन पूरी तरह वहां आएंगे. और एक आदमी बहुत हरामी है, बदमाश है, वैसा भी सोच सकते हैं क्या, वो कंडक्टर जो टिकट कार्ड चेक करने जाता है और पिट जाता है, और वो दो लोग जो कहते हैं हमारा टिकट क्यों 5 रुपए ऐसा दे दीजिए, 20 रुपए दे दीजिए, लड़ाई चालू हो जाती है. मैं हर एक पात्र को बनकर ही डेलिबरेटली नहीं, जब तक मैं सोचता नहीं तब तक मेरे से लिखते नहीं बनता. मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मैं कोशिश करके जाता हूं, वो पात्र में मैं जब तक उतर नहीं जाऊंगा मैं लिख नहीं पाऊंगा उस पर. और मैं अगर पहली बार में लिखने में चूक गया तो सेकंड ड्राफ्ट में ठीक करूंगा. मैं जब तक महसूस नहीं कर पाता, इसलिए मेरे कुछ कुछ ड्राफ्ट, बारामासी का ड्राफ्ट तो उतना नहीं हुआ है, पर मेरे अभी हमनामारा भी लिखा था, वो शायद 7 बार लिखा गया हुआ उपन्यास, तब जाके मैं संतुष्ट हुआ कि अब मैं इस पात्र में पूरा उतर गया. तो परकाया प्रवेश की कला जो है वो आपको लेखक बनाती है. और परकाया प्रवेश से आगे मैं कहूंगा, मैं उस दृश्य में पूरा उतर जाऊं कि जब ट्रेन चल रही है और ट्रेन का डब्बा है तो उस ट्रेन के डिब्बे में पूरा खुद भी मौजूद हूं जहां ये घटना हो रही है, ऐसा अगर महसूस कर सकता हूं, और उस समय मुझे और कुछ नहीं सूझता जब मैं, और मेरे लिखने में ऐसा नहीं है कि मेरे को शोर हो रहा है फलाने जगह ऐसा हो रहा है तो मैं कहूंगा नहीं नहीं यार मैं वहां उतर नहीं पा रहा. मैं शशि मेरी पत्नी जो है वो टीवी देख रही हूँ, मैं बैठ के लिख रहा हूँ वहां पे, तो टीवी चलता रहता है पर मैं उतर जाता हूँ उधर, तो टीवी अलग चल रहा है, मैं उतरा हुआ उस रेल के डिब्बे में, या मैं गुच्चन की पूजा कर रहे हैं उतरा हुआ हूँ और मैं उतरा रहता हूँ. तो मुझे बहुत चीजें लिखने के लिए बहुत तामझाम नहीं चाहिए, मैं कहीं भी बैठ के लिख लेता हूँ और वहां उतर जाता हूँ. तो परकाय प्रवेश
परिस्थिति आप बात करते हैं उसमें एक चीज गुच्चन के कैरेक्टर से नजर आती है, वो रहती है उसका जो रिलेशनशिप है रिलीजन के साथ। गुच्चन उनमें से हैं जब हर बार फेल होते हैं तो पूजा घर में बैठ जाते हैं, फिर कभी जब उनको निकलना होता है तो किसी साधु के पास हो जाते हैं, एंड इन दैट सेंस इट इज ऑल्सो कॉमेंट्री अपॉन रिलीजन बींग एन ओपिएट ऑफ द मास। एस्केपिज्म, ये हम रिलीजन को जब एस्केप की तरह लेते हैं समस्याओं से, वो रियल रियलिटी में कोई रिलीजियस नहीं है, वो सही कहा जाए तो वो एक एस्केप की रूट ढूंढ रहे हैं, जो उन्हें एक आदरणीय एस्केप मिल गया, वैसा भी नहीं मिला, इसमें उनका आदर हो रहा है, क्या रे यार वो तो पूजा पाठ वाले हैं क्या करें, वो फेलियर हैं जिंदगी में और एस्केप ढूंढ रहे हैं और इज्जत और अपना आदर ढूंढ रहे हैं धर्म में, उन्हें धर्म का बहुत ज्ञान नहीं, धर्म का जिस दिन ज्ञान हो जाता वो बहुत अच्छे सुपुत्र हो जाते और पढ़ने में मन लगाते, वो धर्म का कोई ज्ञान नहीं है, रिचुअल्स में, जब धर्म को आप रिचुअल्स में बांध देते, जब आप मान देते हैं कि घंटी बजाना और खड़ताल बजाना या नमाज के लिए झुकना ही धर्म है, तो आप कहीं उसे जैसे आप रिचुअल से बांधते हैं, टोना टोटके में बांध देते हैं धर्म को, तो धर्म नहीं रह जाता, वो एक बस यूं ही क्रिया कर्म कांड हो जाता है। तो कर्म कांड अलग है, रिचुअल्स अलग है, धर्म बिल्कुल अलग है। ये उस पर भी कमेंट कि जब फेल होते हैं, जब फेल होते हैं तो पढ़ने की तैयारी से नहीं बैठ जाते, यार फेल हो गए तो विषय पढ़ना पढ़ना, पूजा की पूजा करने बैठ, थोड़ा पूजा और एक घंटे बढ़ा देते हैं कि जैसे देवी को आके वापस से आके तुम्हारी परीक्षा देगी, उसने बनाया तुमको, तुम आगे तुम अपनी जिम्मेदारी तो निभाओ, सब हम भगवान पे छोड़ेंगे, पर वो सब भगवान पे छोड़ता है, तो वो करेक्टर वैसा है। जी, अब उसमें ही अगर हम देखते हैं तो एक जो सोशल, आपने जैसे सोशल कमेंट्री दिया इन टर्म्स ऑफ रिलीजन बीइंग एन एस्केप रूट फॉर समबडी लाइक अ गुच्छन, कि भाई किसी ना किसी तरह वो आदर सम्मान पा जाए जो उनका अधिकार होना चाहिए था अगर वो पास होते हैं या फर्स्ट क्लास होते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि देयर इज अ वेरी शार्प कमेंट्री अपॉन द एग्जिस्टेंस ऑफ अ फ्रैक्चर्ड सोसाइटी, अपर कास्ट कहिए लोअर कास्ट कहिए, वो हर जगह थोड़ा थोड़ा आता है, चाहे वो रिक्शे वाला है जो लल्ला से पैसा नहीं मांगता है लेकिन उसको हल्का राजा बोला जाता है, तो ये भी है कि रिक्शे वाले ने अपनी भी सुना दी, उसको पैसा भी नहीं मिला, या वो जो घोड़ी वाला है जो आके खड़ा होता है कि भाई घोड़ी के अभी पैसे देने चाहिए और उसको एक चपात पड़ती है उसके लिए। तो ये आप इस पे जो कमेंट्री दे रहे हैं इन टर्म्स ऑफ अ बुंदेलखंडी कल्चर, और ये मास इंडिया भी है इन टर्म्स ऑफ दैट, बिकॉज मैंने जो आपसे पहले भी बात हो रही थी कि आप कहीं से भी देख लीजिए, किसी भी पार्ट ऑफ भारतवर्ष में देख लीजिए, देर आर सम थिंग्स दैट विल स्टिक, कि एक नैरेटिव होता है ऑफ द मोर डोमिनेंट क्लास एंड देन देयर इज अ नैरेटिव ऑफ द लेसर डोमिनेंट क्लास और द सप्रेस्ड क्लास। तो इसलिए उस पे जो है जब आप वो नरेट करते हैं तो हाउ आर यू एबल टू प्लेस योरसेल्फ इन दोस कैरेक्टर्स। ये जो कास्टिज्म जिसे हम कहते हैं ना जातिवाद, ये बुंदेलखंड से अलग नहीं किया जा सकता, बुंदेलखंड का अभिन्न हिस्सा है, हम कास्ट के तौर पे सोचना शुरू कर देते, पैदा होते से ही आपके माँ बाप भी कह सकते हैं कि उससे मिलना उससे मत मिलना, उसको छूना उसको मत छूना, उसका छुआ हुआ पानी पीना इसका छुआ पानी मत पीना, ऐसे बहुत सारी चीजें वो बचपन से सीखता है बच्चा, बिल्कुल आंख खोलते सीखता है, और आंख खोलते सीखते हुए इससे बाहर निकलना बहुत कठिन होता है। मुझे खुद अपना याद आता है कि मैं घर में देखता तो मैं सोचता था ये नॉर्मल चीजें हैं, धीरे धीरे आप इससे बाहर आते हैं। तो हमारा तो जब भारत आजाद हुआ, मेरी शरद जोशी साहब एक हिंदी के बहुत बड़े व्यंगकार थे, उन्होंने कहा था मैंने जब एक मुस्लिम लड़की से शादी की तो सब लोग कहते थे कि यार, तो मैंने उसको इरफाना को समझाया, सॉरी मैंने अपनी पत्नी को समझाया कि अरे अब हिंदुस्तान आजाद हो गया है, 57 की बात है, देखिए कहाँ सब बदल जाएगा, सब एक हो जाएंगे, काहे का कास्ट काहे का क्या, ये एक स्वप्न था जो देश को आजाद करने वाले जो भी नेता थे उन्होंने देखा होगा, वो धीरे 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 वो और रोग बिगड़ता चला। आज तो आप कह रहे हैं कि कास्ट के आधार पे आपका सेंसस होना चाहिए, आपका जनसंख्या निर्धारित होना चाहिए, वोट के लिए आप चाहे लाख कहें जो कैंडिडेट चुनते हैं आप किसी एरिया में, ये पहले कास्ट देखते हैं, वहां ब्राह्मण की ज्यादा जाति है और ठाकुर कितने हैं और फलाने कितने हैं, कुर्मी कितने हैं, मुस्लिम कितने हैं, तो तब फिर आप एक आदमी, और ये हर पार्टी कर रही है, ऐसा नहीं कोई पार्टी अलग हो, बातें बड़ी बड़ी करते हैं, पर कास्ट वो धुरी है जिसके चारों तरफ आपने समाज को घुमा दिया है, और यही चीज आपको हिंदुस्तान को मुझे लगता आगे नहीं बढ़ने दे रही। आपकी आपकी हर चीज
योग्यता के आधार पर नहीं, आपके स्तर पर आधार पर होगी कि आप कहाँ जन्म लिए, क्या हैं, किस कास्ट के हैं। मैं आपको बताऊं तो अभी आप हैरान हो जाएंगे, मैं अभी लखनऊ के आया था और वहां पे जो मुझे एक मेरे मेरा एक भांजा भतीजा मिला, उसने कहा मैं कॉलेज में हूँ और कॉलेज में सारा स्टाफ इस पे डिवाइडेड है कौन किस कास्ट का है, और स्टूडेंट्स भी डिवाइडेड है कौन किस कास्ट के, और ये तक कहा जाता है कि यार तुमसे उस दिन एक फलानी जाति वाले ने, छोटी जाति वाले ने तुमसे एक प्रश्न पूछा, तुम साले बामन हो, और तब भी तुमने उसे सही से ही बता दिया, तुम्हें कायदे से उसको बताना नहीं चाहिए था उत्तर सही, साले को क्यों तुम ज्ञानी बनाए दे रहे हो, तुम क्यों बताते हो इन लोगों को, किसी को सालों को सही उत्तर मत बताओ। अब अगर ये गुरु के तौर पे गुरु आपस में डिस्कस कर रहे हैं कि किस जाति वाले को ज्ञान दिया जाएगा, किस जाति वाले को हम सही क्वेश्चन नहीं बताएंगे और साले को ऐसी टाल देंगे, ये स्थिति है वास्तव में। मैंने तो बहुत कम लिखी है पर ये देखो बहुत उद्वेलित करती है, तो जहां मौका आता, पर हाँ अलग से प्रीच करने वाली बात नहीं आनी चाहिए उपन्यास में, बिल्कुल वो सीमलेस एक हिस्सा बन जाना चाहिए। तो वो स्थिति थी जब वो घोड़ा खड़ा है, वो घोड़ा लेके आता है, छोटी जात का आदमी है, वो अपने पैसे मांग रहा है, वो कहते साले तू, और या रिक्शा चला रहा है, एक रिक्शा पुलर है, उसकी क्या औकात है बेचारी, ये बड़े बड़ी जात के हैं, बड़े आदमी है, दबंग है। तो एक दबंग जो है बुंदेलखंड में, और ये हमारे बुंदेलखंड की हम क्यों कहें, हम रीवा में, मैंने मेडिकल कॉलेज से पढ़ा था, वहां पर बघेलखंड में भी है, वो सब जगह है। मेरे को अभी कोई बेंगलोर से, बेंगलोर लिट फेस्टिवल के जो है, उन्होंने मुझे कहा था कि ये तो आपकी कहानी, मेरे तमिलनाडु में भी सेम की सेम है, यही कैरेक्टर है, यही स्थितियां हैं। तो ये पूरे भारत में चीजें, साउथ में हो, नॉर्थ में हो, शहर में हो, गांव में हो, शहर में हमें भ्रम है कि शहर में नहीं बची कास्ट, शहर में भी बहुत सारी चीजें। आज आप एक मुस्लिम जाता है तो उसे मकान तलाशने में, मेरे हैं दोस्त कुछ, मकान तलाशने में कॉलोनी में कितनी परेशानी होती है ये मैं जानता हूँ, कि कितने वो सिफारिश लगवाते हैं, यार बताओ कह दो उनसे उधर, क्योंकि लोगों के माइंडसेट ही बहुत गड़बड़ हो गए। पर इससे बाहर निकलेगा हिंदुस्तान, मुझे ये भी पूरा पर विश्वास, जब मैं ये लिखता हूँ, जब एक डॉक्टर एक बीमारी पर उंगली रखता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बीमारी को एक्सेप्ट कर रहा है, उस बीमारी की तरफ इंगित कर रहा है कि यार इसको ठीक करना है, ये बीमारी। ये बात सही है, दैट इज अ वेरी ऑप्टिमिस्टिक नोट ज्ञान जी। और हमारी एक व्यूअर नेहा जी ने पूछा है, एंड इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ऑन चंदू भाई साहब, क्योंकि चंदू भाई साहब एंड शी राइटली पॉइंटेड आउट, चंदू इज डिस्कस्ड एट लेंथ बाय अम्मा जी, गुट्टन छुट्टन, एंड अ लॉट इज कंसिडर्ड एंड डन फॉर चंदू। तो अगर आपको याद हो कि उसमें पैसा दिया जाता है कि उनके लिए बादाम अलग से आएगा, और बट we also know about what motivates Chandu or even how he spends his time outside study, and Chandu leaves and is at most removed from all the other members of the family. It's almost like being educated, kyunki a medical college pahunch gaya, doctor ban gaya, makes one more selfish and just wants to escape from the ties of the place and family. So how is it that you see Chandu's character yourself? aap usko kaise karenge, kyunki yes, Chandu does come across, Chandu bhai saab comes across as almost selfish, matlab unke paas gaadi hai, wo aa rahe hai, amma ji phir se taiyari kara rahi hai unke liye khane pakwan ke liye, aur lekin us samay ghar mein halat bahut hi kharab hai, lekin Chandu bhai saab ka bahut zyada nahi rehta hai. So where is that fitting into how you wanted to portray Chandu bhai saab's character? मैं चंदू भाई साहब, आप अगर बहुत ध्यान से देखेंगे आसपास के परिवार जो आपके रिश्तेदारी में भी बहुत होंगे, एक ना एक करेक्टर ऐसा है जिसने सक्सेस आपके बूते पे भी पाई हो, वो आपको वहां इस्तेमाल करने वाला एक बच्चा होता है घर का, जो घर को इस्तेमाल करेगा, बस आपको हमेशा इस्तेमाल करेगा, आपसे शायद 2 साल नहीं मिलेगा, एक दिन वो बड़े बड़े अधिकार के साथ आ सकता है आपके पास और कहेगा और बहन जी कैसी हैं, और मैं आया था यहाँ पे, तो उसे आया भी तो मिले नहीं आया आपको, उसे कुछ ऐसी काम है जो शायद आप ही कर पाएंगी, और वो बाकायदा अधिकार के साथ आएगा और आपको इस्तेमाल करके चला जाएगा। ये जो इस्तेमाल करने वाली औलादें होती हैं, मुझे यूं कहने दीजिए, हाँ ये कि हम उसको चंदू को कहीं से वो नहीं कह रहे हैं कि वो गलत है, अच्छा है, सही है, पर वो जो आपके घर में जो हो रहा है कीचड़ में कमल की तरह, क्योंकि वो कमल की तरह खिला और बाकी वो कीचड़ समझने लगा, जो जिस दिन वो कमल बन गया आप उसके लिए कीचड़ हो गए, ऐसा हो गया, तो उसने अपने आप को कमल खुद ही मान लिया, क्योंकि वो इन चीजों से निकल आया, पढ़ने में अच्छा था
और एक था जो थोड़ा डिसिप्लिन से पढ़ता था तो आगे बढ़ गया, वो बाद में मैंने देखी, मैंने उसको उपन्यास से पूरा गायब कर दिया, कहीं उसकी कहानी नहीं है। वो बाद में उसका एक जिक्र है जहां पर मुकदमे चल रहे हैं, ये लोग पकड़ गए हैं मर्डर में, तो उन्होंने एक बार 5,000 रुपए भेज दिए थे मुकदमा लड़ने की चंदू ने। उसके बाद चंदू ने नहीं पूछा, इन्होंने भी चंदू को नहीं कहीं जाके कहा कि मुकदमा चल रहा है, चाहे वो जमीन बेची हो चाहे जो किया हो, उनमें किसी को चंदू, सबको चंदू पर गर्व है पर चंदू से कोई आशा नहीं। बड़ा मजेदार है जी, माँ को भी चंदू पर गर्व है, गुच्छन भी चंदू के बारे में जब बात करेंगे बहुत हाईली करेंगे, हर आदमी घर का उनके बारे में अहोभाव से बात करते हैं, वाह क्या बात चंदू है, पर कोई भी उनसे कोई आशा नहीं कर रहा, कोई कंप्लेंट भी नहीं कर रहा, बड़े मजेदार है, हम उनसे कोई शिकायत भी नहीं कर रहे कि देखो हमने तो इतना किया, हम तो तुम्हारे लिए इतने दौड़े भागे, कोई नहीं कर रहा। हम तो ये मान रहे हैं कि कम से कम एक हमारे नंगे हाल में एक मोर मुकुट तो लगा है, कह रहे चंदू हमारा भाई है, भाई साहब क्या बात करते हैं आप, चंदू हमारे भाई साहब है, इतना कहने के लिए हम बहुत खुश हैं, हमें चंदू भाई साहब से और कुछ नहीं चाहिए, हम चंदू तो ऐसे। अब इसमें इनका भोलापन कहें, जो बचे हुए लोग हैं, मूर्खता कहें, क्या कहें क्या कहें, पर है ऐसा है। तो चंदू को हमने, चंदू जैसे कैरेक्टर आपने 20 देखे होंगे, हमने 20 देखे जी, वो तो हमेशा रहता है, लेकिन उसमें यही दिखता है क्योंकि एक बार एजुकेशन जो मोबिलिटी प्रोवाइड करती है उसमें क्या कुछ आपको लगता है, और जब आपने लिखा था तो ये सोचा था कभी कि ये एजुकेशन, देयर इज अ जक्स्टापोजिशन ऑफ एजुकेटेड वर्सेस नॉन एजुकेटेड। ये मैं एक तो वर्ड एजुकेटेड पे ऑब्जेक्शन रहेगा मेरे को कि उससे ज्यादा एजुकेटेड अम्मा है, मैं यही कहूंगा कि दुनिया की समझ, एजुकेशन का मतलब होता है, मुझे लगता है कि आपको दुनिया की समझ आनी चाहिए। हाँ आपके डिग्री आ गई, आपको एक डिग्री आ गई और आपको अपॉर्चुनिटीज की रास्ते खुल गए, पर जब अपॉर्चुनिटी के रास्ते खुले तो आप कुछ नए लोगों से मिले और आप अपने ही लोग बड़े खराब लगने लगे, पिछड़े लगने लगे, मिलने की मन नहीं किया आपको, तो ये उस तरह का, इसे एक डिवाइड तो है ही, ये हैव्स एंड हैव नॉट्स का जो नॉट्स का जो डिवाइड है वो तो हमेशा से है, और वही होंगे जिन्होंने कहीं किसी जरिए से कुछ प्राप्त कर लिया, और प्राप्त करने के लिए डिग्रीज हैं, कुछ आपके पास ट्रेनिंग है, जो भी मिल गई, उन्हें डॉक्टरी ट्रेनिंग मिल गई, वो एक अलग समाज में चले गए, वो इस समाज में आवाजाही उन्होंने बंद कर दी, ऐसे लोग भी हैं, कई हैं जो वहां जाते हैं और इसका हिस्सा ही बने रहते हैं, उनकी सेंसिटिविटी, ये सारी सेंसिटिविटी की लड़ाई है मैडम, और कुछ नहीं। आप कितने सेंसिटिव हैं? शैलेन जी ने पूछा है, हाउ डिड यू अराइव एट दिस स्टोरी एंड इट्स सेटिंग, डिड यू ड्रॉ फ्रॉम योर ओन एक्सपीरियंसेस ऑफ ग्रोइंग अप इन झांसी? मैंने अभी शुरुआत में कहा कि मेरे मन में एक कैरेक्टर था मेरी मामी का, मेरे मामा जी बहुत बड़े कवि थे और ही डाइड एट द एज ऑफ 36 प्रोबेबली एंड ही कमिटेड सुसाइड, वो डिप्रेशन में जाके, उस समय तो कहा गया कि वो, अब मैं समझता हूँ सुनता हूँ तो ये उनकी पत्नी थी और इनके फिर बच्चे थे और इन बच्चे उतने सफल नहीं हुए किसी किसी कारणों से, तो थोड़ी थोड़ी उन कैरेक्टर्स में झलक वगैरह है तो उन बच्चों की, पर होता ये है हमेशा, कई लोग कहते हैं कि मैं अगर कैरेक्टर ज्यों का त्यों लिख दूं तो ये रिपोर्टिंग हो गई, ये कैरेक्टर नहीं हुआ, ये कैरेक्टर नहीं बना। एक कैरेक्टर किसी भी नॉवल में, किसी कहानी में कोई एक व्यक्ति को उठा के आप ज्यों का त्यों लिख देंगे तो ये मेमोयर हो गया मेरा किसी चीज को, आप जब संस्मरण लिखते हैं तो आप वो लिख देते हैं, पर जब आप एक चरित्र उठाते, कहानी का एक लाइन थी मेरे पास बस कि मैंने उनको देखा था कि उनने कभी शिकायत नहीं की कि उनके बच्चे खराब निकल गए, उनकी कभी शिकायत नहीं की बच्चे फेल हो रहे हैं, पर एक सपने देखने की ताकत और उनके टूटने पर फिर से सपने देखने की ताकत, वो मैंने उनमें देखा था। तो इससे मेरे एक माँ का कैरेक्टर, उनके बच्चों के बर्बाद होने का कैरेक्टर, और ये कहानी अगर आप कहेंगे तो पूरी कहानी मेरे मन में वैसे भी किसी भी नॉवल में शुरू से नहीं आती, मैं कभी पूरा नॉवल उस तरह सोच नहीं पाता, मैं भगवान की तरह चलता हूँ, मैंने आपको पैदा कर दिया तो कुछ कैरेक्टर पैदा करता हूँ, फिर मैं उनको मौका देता हूँ ग्रो करने का, ये कैसे ग्रो करें, तो वो मौका आप उन्हें दे रहे हो, या उल्टा कहें कि वो कैरेक्टर आपको पकड़ के और आपकी कलम से अपने आप को ग्रो करवाते हैं कि अब मैं तो ऐसा करूंगा, ये चंदू है तो अब ऐसा ऐसा करेगा, अब इसके पीछे चंदू ऐसा क्यों कर रहा है, आपके अनुभव है जीवन भर के, आपके व्यक्तिगत हैं, आपने देखे हैं, उनको देखा है, आपने आसपास कहानियां सुनी है, सो इन सब का एमलगेमेशन है हर कैरेक्टर,
और उसका व्यवहार जी। केमिस्ट्री में हम लोग कहते हैं ना कि उसमें कोई एक आध दो ने कहा था मुझसे कि इसमें तो ये करेक्टर में वो वाले भाई साहब दिखते हैं, तो मैंने उनसे कहा था कि देखिए वो मेरा कमी है अगर आपको कोई दिखता है तो, वरना ये केमिस्ट्री की तरह है, लिखना लेखन दिस इज केमिस्ट्री लाइक केमिस्ट्री वेयर केमिस्ट्री टू एलिमेंट्स दे यूनाइट थ्रू सम स्ट्रेंज केमिकल रिएक्शन एंड दे चेंज फॉर एवर। नाउ यू कैन नॉट से कि पानी में हाइड्रोजन है कि ऑक्सीजन है, दोनों बदल के एक नई चीज बन गए, तो वो करेक्टर नया बन जाना चाहिए आपका। अपने जितने 10 करेक्टर भी मिलाए, अगर 10 लोगों को देखा था चंदू जैसे लोगों को, तो एक चंदू बना। आपने 10 चंदू देखे होंगे अपनी लाइफ में, जो आपके कोई बबुआ का लड़का होगा, कोई मामा का लड़का होगा, कोई आपके पड़ोस का व्यक्ति होगा, किसी के बारे में आपने सुना होगा, किसी को कॉलेज में देखा होगा, और उन सबको मिलके फाइनली आपका एक करेक्टर इवॉल्व हुआ जिसमें अब आप अकेले उस मामा जी के लड़के को, उस पड़ोसी को, इसको नहीं ढूंढ सकते, वो एक नई चीज बन गई। दिस इज द केमिस्ट्री ऑफ राइटिंग, दिस इज हाउ यू राइट, यू क्रिएट पीपल, यू डोंट रिपोर्ट, यू डोंट आप कैरी यू, अदरवाइज दैट विल बिकम अ कैरिकेचर, यू आर नॉट प्रिपेयरिंग अ कैरिकेचर, यू आर नॉट राइटिंग अ कैरिकेचर, यू आर एक्चुअली क्रिएटिंग अ कैरेक्टर, एंड वो कैरेक्टर क्रिएट करना और कैरिकेचर लिखना, ये दोनों बहुत अलग अलग बात है, तो वो मैं करता हूँ। जी, क्योंकि आपने केमिस्ट्री का एक उदाहरण दिया तो मेरे जहन में ये सवाल आया। एक तो शैलेन जी ने पूछा है, व्हाट ड्रू यू टू सैटायर और व्यंग एंड हाउ हैज इट चेंज्ड यू एज अ राइटर। उसी का एक और पहलू ये भी है कि जैसे हाउ डू यू रेट, हाउ हैज इट चेंज, हाउ, व्हाट ड्रू यू टू सैटायर, व्हाट ड्रू यू, आपको व्यंग ने क्यों आकर्षित किया लेखक की तरह, how has it changed you as a writer, but आपने अभी क्योंकि characters की भी बात करी और कैसे आप, it's like a organic reaction की वो निकल करके आते हैं, आपने H2O कर दिया, पानी हो गया, पता तो था नहीं। Do those characters also in some way change you? ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत तरह से इसमें 3-4 प्रश्न मिल गए। क्या आपका करेक्टर आपको बदलता है, मैं यहाँ से शुरू करता हूँ। जब मैं पागलखाना, एक उपन्यास में रहे पागलखाना, उसका भी अंग्रेजी अनुवाद पुनर्वसु जोशी जी ने किया है और वो नियोगी वाले छाप रहे हैं, तो पुनर्वसु ने जो, तो उसमें 6 पागल हैं, किसी का नाम नहीं है, वो जो उन पागलों की कहानी में लिख रहा था, जो अगेंस्ट बाजारवाद के खिलाफ जो अभी है, हर चीज कंज्यूमरिज्म में चेंज हो गई है, आपका आपका आपको भ्रम है कि आपकी सरकार आप चुनते हैं, आप गलत हैं, आपको भ्रम है कि आप चुनाव आप करवाते हैं, आप गलत हैं, सब कुछ मार्केट फोर्सेस करवाते हैं। आज आपके यहाँ कौन प्रधानमंत्री होगा, कौन कौन सा मंत्री होगा, ये मार्केट तय करती है, आपको पता भी नहीं चलता, सटल ही करती है, कोई आदमी जाके नहीं कराता, वो ऐसा क्रिएट कर देंगे कि वही बनेगा। तो मैंने मार्केट के खिलाफ एक वो लिखा था उपन्यास पागलखाना, उसको काफी अवार्ड्स वगैरह मिले, बहुत चर्चित हुआ था। मैं उसको लिखते हुए भयंकर डिप्रेस हो गया था, क्योंकि सारी सिनेरियो इतना डिप्रेसिंग था, लिखते हुए उन पागलों की, 6 पागलों की मानसिकता में जाके, और मैंने कहा मैं तो उतरता हूँ उन पात्रों में, मैं मतलब परकाया प्रवेश, तो आप 6 पागल बन के देखिए। तो मेरी वाइफ ने भी एक दिन फिर पूछा, जब 4-5 महीने हो गए, कि तुम क्या लिख रहे हो इंद्र, तुम बहुत परेशान हो और तुमको तुम बताओ कुछ क्या ऐसा चीज लिख रहे हो। तो फिर मैंने कहा अच्छा, फिर मैंने सोचा, मैंने ब्रेक किया, मैं कुछ और कुछ ह्यूमर वगैरह का आर्टिकल लिख के फिर वापस लौटा। तो ये आपको, ये जो आप लिखते हैं, ये आपके मन में, साइके में, सबकॉन्शियस माइंड में समवेयर सम चेंजेस माइट हैव कम और सम चेंजेस नॉट परमानेंट, बट एट दैट वेरी टाइम व्हेन पीपल माइट बी इंटरेक्टिंग विद यू व्हाइल यू वर राइटिंग पागलखाना, दे माइट हैव नोटेड समथिंग एबनॉर्मल इन यू, क्या ये क्या कर रहा है। तो वो एक टेम्पररी चेंज हो सकता है, कुछ परमानेंट चेंज हो सकता है। जो परमानेंट चेंज होता है वो मेरे को व्यंग की दृष्टि से हुआ। मैंने शुरुआत में कविताएं लिखी, फिर मैंने शायरी भी की, फिर मैंने जासूसी उपन्यास भी लिखे हैं, और ये सारी हरकतें मैं 11th क्लास तक कर चुका था। मैंने 6th कक्षा से शुरू किया, 6th क्लास से आई स्टार्टेड राइटिंग, आई फिनिश्ड ऑल दिस एंड आई वाज सर्चिंग फॉर माय ओन आइडेंटिटी एज टू व्हाट आई कैन राइट बेस्ट, एंड देन आई फाउंड कि सटायर अट्रैक्ट्स मी, और ये सटायर को पढ़ते हुए मैंने, तो सटायर से अब मेरी दृष्टि ही वो हो गई
देखने की, बोलने की, मैं बोलता हूँ तो सटायर कहीं कमोबेश कहीं ना कहीं से घूम के आता है, तो वो एक व्यंग की दृष्टि जिसे कहते हैं, जीवन को देखने की, चाहे मैं अपने इंटरपर्सनल रिलेशनशिप को देखूं, प्यार को देखूं, अभी मैंने प्यार पे एक नॉवल शुरू किया है, खत्म ही किया है, मैं आपसे बात कर रहा था उस समय, एक तानाशाह की प्रेम कथा, अब मैंने प्रेम को बहुत अलग अंदाज में देखा, ऐसा प्रेम को मैं तो, मुझे जैसे मैंने खूब पढ़ने वाला आदमी के लिखता नहीं हूँ, मैंने अंग्रेजी में भी खूब सारी चीजें पढ़ी हैं, लव स्टोरीज भी पढ़ी हैं, ऐसा प्रेम पर शायद किसी ने लिखा जो मैंने लिखा है, क्योंकि व्यंकार की दृष्टि है, तो ये व्यंकार की दृष्टि ने आपको पूरा बदल डाला है कि आप हर चीज में आपको कोशिश नहीं करना पड़ती, सबकॉन्शियसली एफर्टलेसली विदाउट डेलिबरेट अटेम्प्ट यू स्टार्ट सीइंग फ्रॉम दैट एंगल वेयर नोबडी हैज प्रोबब्ली सीन दैट थिंग, हमारे पास एक अलग ही कोण देखने का है चीजों को, व्यंग का कोण, तो वो व्यंग का कोण आया है और वो कुछ भगवान ने दिया, कुछ आपने पढ़ के, हर चीज देखिए प्रतिभा हर एक को भगवान देता है, प्रतिभा को मानने का काम आप पे छोड़ता है जी। तो ये आप मेरे बड़ा पोटेंशियल है, बड़ा पोटेंशियल है, पोटेंशियल क्या करेंगे आप, पोटेंशियल को आप आगे कुछ कर पाते हैं पोटेंशियल का, तो भगवान ने आपको पोटेंशियल के बाद भगवान ने आपको हाथ पांव दिए हैं और समय दिया है, अब आप कहाँ लगाते हैं उस पर डिपेंड करता है, तो मेरा डॉक्टरी के बाद लेखन, लेखन के बाद परिवार, इसके बाद मेरे को बहुत दोस्ती हंगामा बड़ा मजा आता है, पर समय नहीं है क्योंकि आपको यू हैव टू डिसाइड द प्रायोरिटीज इन योर लाइफ, आप राइटिंग में प्रायोरिटीज तय करनी है, टाइम टेबल्स तय करने हैं कि इतने दिन तक मैं लिख दूंगा, बड़ा डिसिप्लिन चाहिए एक सर्टेन अमाउंट में शौकिया राइटिंग के बाद प्रोफेशनल राइटिंग में पहुंचने के लिए बहुत, अगर मैंने किसी को फिल्म स्क्रिप्ट कही है कि मैं आपको 15 नवंबर तक दे दूंगा, अभी मैंने भेजी है एक स्क्रिप्ट बना के, तो आपको देना है 16 नवंबर हो सकता है, पर मैं कोशिश करूँ नहीं 14 नवंबर को दे, मैं 16 तक नहीं आने दूंगा, सो वो डिसिप्लिन क्रिएट करना भी, क्योंकि क्योंकि आपने फिल्मों की बात करी और एनीवे आपका जो नैरेटिव है सर वो दो चीजें आपने व्यंग पे बात करी और व्यंग का बड़ा रिच कल्चर है, आपने मेंशन किया शरद जोशी साहब का भी, वो भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यंगकार है जी जी, बहुत बड़े उनका कमांड ओवर लैंग्वेज ऐसा था कि समझ में नहीं आता था कि हंसते रहें या रोते रहें, कभी कभी होता था कि दोनों साथ में आता था, वो काफी आपके राइटिंग में भी बहुत विजिबल है अगर वेरियस नॉवेल्स को देखा जाए, तो जब आप इन सब चीजों को साथ में रखते हैं, सारे एक्सपीरियंसेस साथ में रखते हैं व्यंग के और फिल्म की भी बात करते हैं, तो मेरे दो सवाल हैं इस पे, एक ये है कि जब हमारे लिटरेचर में, हिंदी लिटरेचर कह लीजिए या किसी और भाषा का लिटरेचर कह लीजिए, जो एथनिकली इंडियन सब कॉन्टिनेंट का लिटरेचर है, उसमें बहुत ट्रेडिशन है व्यंग का, तो चाहे वो शरद जोशी साहब हो या खरदास का हो, जिसका भी आप लीजिए, और आज के दौर में हम देख रहे हैं कि लोगों को बड़ा बुरा लगने लगा है हर चीज पे, बड़े दिल पे लेकर लोग बैठ जाते हैं, तो एक तो ये है, और दूसरा सर जो फिल्म की बात की जाए उसमें ये है कि बुंदेलखंड का कल्चर जो है कुछ सिर्फ ये रॉबिनहुड इन बुंदेलखंड वाला बस बाकी है एक सीरीज, उसके अलावा हम बुंदेलखंड के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, हमको ये पता है कि वहां पे डाकू घूमते हैं और नदियां हैं और रैवाइंस हैं और झांसी की रानी वहां से आई थी, उसके अलावा फोर्थ आपको कोई रेफरेंस नहीं मिलेगा, तो इस पे अगर आप कुछ अपने थॉट शेयर करेंगे सर। क्या होता है कि हम जिसे कहते हैं ना कि कुछ आइडेंटिटी के पॉइंट्स बना लेते हैं, पंजाब का भांगड़ा बना लिया आपने, सरदारों का भांगड़ा है सब, और गुरुद्वारा का एक इमेज दिखा देंगे, एक भांगड़ा दिखा देंगे, बल्ले बल्ले दिखा देंगे और दारू पीते दिखा देंगे उसको पटियाला पे एक बना के, और हमने कहा कि हमने सरदार को पूरा समझ लिया, हमने पंजाब को पूरा समझ लिया, पंजाब के गांवों को नहीं गए, पंजाब में क्या होता है, बच्चों की क्या हालत है, क्या प्रेम के क्या वो है, औरतों की क्या स्थिति, आप कुछ नहीं जानते और आप कहते हैं हमने पंजाब जान लिया, ऐसे ही क्या है कि जो फिल्मकारों ने खासकर बुंदेलखंड के डाकुओं को, क्यों डाकू बहुत लीजेंडरी डाकू हुए वहां बहुत सारे, जिनका कि अखबारों में से लेके सब जगह नाम था, और वो कुछ अजीब से करेक्टर यूं थे कि वो बाकायदा उन्होंने डकैती के भी कुछ कायदे बना रखे जी, हाँ कि जैसे हम डकैती डालने जाएंगे तो पहले माँ शारदा या माँ देवी माँ के पास पूजा करके आएंगे और जो डकैतियां डाल के आएंगे तो घंटा चढ़ाएंगे उन पर भगवान पे, एज इफ आपका डकैती कार भगवान अनुमोदित कर रहा है, एज इफ इट इज अप्रूव्ड बाय हिम, ऐसा नहीं है, पर वो मान के चलते थे, उससे उनको अपने डकैती के घटिया काम को एक वैधानिकता देते थे,
हाँ, तो वो एक उसको बाकायदा एक क्या हम बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, कानून सम्मत है काम, क्योंकि हम तो भगवान ने अप्रूव किया है। अब वो तो देवी का फलाना एक अमृतलाल लॉक हुआ करता था, अमृतलाल तो देवी का परम भक्त है, तो फलाना तो परम भक्त है, बड़े गांव में उनकी बड़ी चर्चा होती थी इस तरह से, यार डकैती डालते हैं, पर भैया वो घंटा जो चढ़ाया उन्होंने पहाड़ी वाले मंदिर पे 50 किलो का चांदी का, अब उसका तो 50 किलो की चांदी है, वो चांदी कहाँ से लूटी है उसकी बात नहीं है, उसने देवी के मंदिर 50 किलो का चांदी का घंटा चढ़ाया है। तो वहां से लीजेंडरी जो हुई कहानियां चालू हुई, तो लोगों ने उसपे फिल्में बनाई और एक पहचान बुंदेलखंड की, बुंदेलखंड डकैती नहीं है, ऐसा नहीं है बुंदेलखंड में डकैत यूं घोड़े पे कूदते हुए शहर गांव गांव की गलियों से निकल रहे, ऐसा कुछ नहीं है। बुंदेलखंड गांव में भी गरीबी है, राजनीति है, कास्ट है, परेशानियां 20 तरह की हैं, बहुत अच्छे लोग भी हैं, बहुत खराब लोग भी हैं, जैसी हमारी सब जगह सोसाइटी है, जो आपका बॉम्बे है, जो आपका दिल्ली है, वो मेरा गांव का अलीपुरा है, वही है जी। बस आप केवल ड्रेस बदल दीजिए और थोड़ा सा मकान अलग कर दीजिए, सोच वही है, समस्याएं वही हैं जो दिल्ली की हैं, जो बम्बई की हैं, जो हिंदुस्तान की। तो ये जो सोच है कि बुंदेलखंड वैसा है, हम तो बुंदेलखंड क्या है वो हिंदुस्तान कैसा है, हम बुंदेलखंड पे अपने आप को सीमित नहीं रख रहे, बुंदेलखंड तो एक बहाना है, हम एक हिंदुस्तानी कल्चर की कहानी कह रहे हैं, हिंदुस्तानी चरित्रों की कहानी कह रहे हैं। और अगर हिंदुस्तानी चरित्रों पर भी आप बिल्कुल ईमानदारी से घुस जाएंगे तो आप मनुष्य की कहानी क्या है, इसीलिए होता है हमेशा कि आप तालस्टाय को पढ़ते हैं तो आपको लगता है मेरी कहानी, आपको देने लगता है ये तो रशियन विलेज कहानी है। अगर आप इस कदर करें कि इसको पढ़ के मुझे कोई बिल्कुल दूसरे आदमी कहें कि ये तो हाँ हमारी इंग्लैंड की भी कहानी तो यही है, इसमें ऐसे चरित्र हमने देखे हैं, तो मैं कहूंगा हाँ यार ये सफल है, मेरे ऐसे कहा है लोगों ने इसको पढ़ के। तो अंततः आप मनुष्य के मन में कितना घुस सकते हैं, मनुष्य के अंदर जो गड़बड़ियां हो रही हैं, ऊपर नीच हो रही है, उसके व्यवहार में, उसमें जो विडंबनाएं हैं, जो विसंगतियां हैं, जो जो कह कुछ रहा है, कर कुछ रहा है, उन पर आप जब फोकस करके और बड़े ईमानदारी से, होता क्या है सर, दिल से लिखना चाहिए, यहां से जब आप लिखते हैं तो आपके दिल तक वह पहुंचेगा ही, ऐसा असंभव है। मैं पूरा डूब के लिखता हूं, मेरे से बनता ही नहीं इसके अलावा, अगर मैं डूब के नहीं लिखूं तो मैं नहीं लिखूं जी। और मैं मानता हूं ये मैंने अपने अनुभव से कह रहा हूं, आप और कोई राइटर सुन रहा हो इसमें, छोटा अभी बच्चा जो लिखना चाहता है, तो जाने के जब तक तुम डूबोगे नहीं तो दूसरा नहीं डूबेगा, तुम डूबोगे तो पाठक डूबेगा। आप क्योंकि एकदम विलीन होने की कुछ बात कर रहे हैं अपने काम में, और आपने बोला भी कि पहला आपका मेडिसिन है, उसके बाद राइटिंग है, उसके बाद फैमिली है, और उसमें पूरा डूबना पड़ता है। मैं डॉक्टरी में भी, मैं डॉक्टरी में भी इतना ही डूबता हूँ जी, और इसीलिए मैं बहुत पॉपुलर डॉक्टर हूँ, क्योंकि मेरे को मरीज के दर्द को महसूस करने की बहुत वो है। मैं अगर मैं मरीज कष्ट में है तो मैं ऐसा नहीं कि मैं रोने लगूंगा, मुझे पहली बेचैनी होगी इसको मैं कुछ हेल्प कर सकता हूँ क्या इसे ठीक करने के लिए, और मरीज जहाँ तो वो है परकाय प्रवेश की कला, लेखन से जाके वो डॉक्टरी में पहुंची है, और इसलिए मुझे डॉक्टर के तौर पे इसने लेखन ने सफल किया है बहुत। तो इसमें एक्चुअली कनिका जी का सवाल है दैट इन योर राइटिंग दीज डेज डू यू हैव टू सेंसर योरसेल्फ माइंडफुल ऑफ पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस। मेरे ख्याल से वो इसलिए भी पूछ रहे हैं क्योंकि आप न्यूज़पेपर के लिए बहुत व्यंग लिखते हैं, इट्स अ वेरी पॉपुलर कॉलम दैट यू रन इन अ लॉट ऑफ डेलीज दैट आर देयर, और काफी लोग, जैसे मेरा परिचय आपसे पहली बार हुआ था क्योंकि आपका मैंने न्यूज़पेपर कॉलम में पढ़ा था, और कहा मैंने कहा ये तो बहुत बढ़िया है, चलिए इनकी नॉवल भी पढ़ते हैं। मैंने बहुत बहुत लिखा है, अभी मैं नॉवल कांड बहुत ज्यादा चर्चित हूँ, पर मैंने मेरी कॉलम्स इंडिया टुडे में मैंने 6 साल लिखा है, मैंने नया ज्ञानोदय करके एक जो पत्रिका हिंदी की बहुत लिटरेरी मैगजीन, मैंने 10 साल लिखा है उसमें, मैंने ये राजस्थान पत्रिका करके अखबार आता है उसमें 6-8 साल लिखा है, साप्ताहिक कॉलम हर वीक लिखना, मैंने मेरे बहुत कॉलम आए हैं, और उनमें सारे जो उस समय करंट इश्यूज होते थे उनको लेके मैं व्यंग भी लिखता था, और मुझे कहने दीजिए, या तो मेरी व्यंग की कमजोरी है, मैं ये कहूंगा मुझे कभी कोई ऐसी चीज महसूस नहीं हुई कि मुझे किसी ने आके कहा बेटा ये मत लिखना, अब अगर लिखा तो ठीक कर देंगे, ऐसा नहीं किया, क्योंकि व्यंग जब एक लिटरेरी तौर पर लिख रहे हैं और आप बिल्कुल डूब के सही बात लिख रहे हैं
देखिए सही बात कहने वाले से अभी भी आदमी डरता है, मैं ये मानता हूँ। जब वो आपके लेखन में पक्षधरता देखता है कि नहीं बेटा तुमने कांग्रेस के फेवर में कुछ लिखा है तो बीजेपी वाला आप पे आपके चढ़ सकता है, पर जब मैं एक प्रवृत्ति जो कांग्रेस में या बीजेपी में गलत है उस प्रवृत्ति के, मैंने कभी व्यक्ति के खिलाफ कभी नहीं लिखा, और वो व्यक्ति के खिलाफ लिखने वाला व्यंग्य कभी जिंदा नहीं रहे, वो खत्म हो जाए कुछ दिनों बाद, क्योंकि ना वो व्यक्ति बचेगा ना आपका व्यंग बचेगा, कोई रेफरेंस पॉइंट ही नहीं बचा। मैंने वो जो प्रवृत्ति है उसके अंदर गलत, उसमें फिर रेफरेंस में घटना आ जाए अलग बात है। अग्निकांड हुआ, टॉकीज में कई बच्चे मर गए जो उधर हुआ था दिल्ली में, अब आप इसमें केवल आप उस व्यक्ति के खिलाफ जिसके टॉकीज में आग लग गई थी आप वो करें तो वो तो रिपोर्टिंग हो गई। आप इस पूरे समाज की जब बात करते हैं तो मैंने हमेशा प्रवृत्तियों पर व्यंग लिखा है, और मुझे लगता है कि कहीं देखिए ये डर हमेशा रहेगा, जैसे से फासिज्म आने के डर रहेंगे तो ये डर रहेगा कि आप असहमत होने से पहले जरा डरिए, कहीं किसी से असहमत होने से पहले डरिए। कि मैंने अभी अभी एक आर्टिकल लिखा था, देखिए वो मैडम जिन्होंने पूछा है प्रश्न, किसने ये प्रश्न? कनिका जी ने। तो कनिका जी को मैं कहना चाहूंगा कि मैंने एक असहमत के असहमति के खिलाफ जो लिखा था कि एक आदमी आपको, मैं आजकल कहीं भी जाता हूँ मैंने वहीं से शुरू किया था, तो कोई एक स्वर कहीं से बोलता है कि बेटा जरा बच के चलना, ये जो तुम लिख रहे हो ये ठीक नहीं है जी। और मैंने उसको पूरा डिस्क्राइब किया था कि कैसे आप असहमति होने पर मारे जा सकते हो, असहमत होंगे तो मारे जाएंगे, ये समय है, और ये समय केवल हिंदुस्तान का नहीं, हर जगह असहमति से इनटॉलरेंस बहुत बड़ी हो रही है। सोशल मीडिया कारण हुआ है कि पहले कोई अकेला पढ़ के गाली देता था, अब वो पहले सोशल मीडिया में जाता है वो आपको गाली देता है, वो गाली सार्वजनिक होती है, फिर 100 और जो चुपचाप बैठे थे वो गाली देने लग शुरू कर देते हैं, और वो एक तूफान सा बन जाता है आपकी किताब के विरुद्ध या आपके आर्टिकल के विरुद्ध, जो पहले होता था नहीं था। तो आपको लगता है कि असहमति बढ़ गई है, असहमति ऐसी हमेशा से रही, आप व्यक्ति और खासकर उनमें उसके इस्तेमाल ज्यादा किया है जो व्यक्तिवादी लेखन, व्यक्ति के खिलाफ किसी कैरिकेचर बना के लेखन करते हैं, या वरना अभी भी उतना टॉलरेंस तो है सोसाइटी में, नेताओं में, सिस्टम में, कि जब आप प्रवृत्ति पर बात करते, अगर मैं आज कास्टिज्म में बात कर रहा हूँ कि गलत कास्ट के सेंसस कर रहे हैं गलत है, मैं अपनी बात कह रहा हूँ अपनी बात, ये मैं किसी की नहीं बात कर रहा, लालू यादव ने चूंकि कास्ट की सेंसस किया तो लालू यादव के खिलाफ हो गया और मैं इनके साथ हो गया, या आपके लेखन में कहने में जब ये बात नहीं आएगी कि आप कहीं किसी के साथ खड़े होके उसके पाले में खड़े होके और कुछ बात कह रहे हैं, तो मुझे लगता है कि व्यंग अभी भी बाकायदा तीखा व्यंग लिखा जा सकता है, लिखा जा रहा है, मैं लिख रहा हूँ, मैंने भी लिखा, मेरा अभी जो तानाशाह की प्रेम कथा आएगा उसमें 5 प्रेमियों की कथा है और एक देश प्रेमी तानाशाह की कथा है। अब आप उसमें किसी को ढूंढ लीजिए जो देश बेच रहा है और अपनी तानाशाही स्थापित करना चाहे चाहता हो, तो देश प्रेम बरक्स स्त्री पुरुष का प्रेम, ये जब सामने आ जाते हैं तो क्या खेल बनते हैं, वो उपन्यास जो लिखा है तो उसमें जो देश प्रेम को कैसे एक्सप्लॉइट करता है आदमी, वो मैंने मेरे को जब पद्मश्री मिल रही थी तब की मैं आपको घटना बताता हूँ कि मैंने एक आर्टिकल लिखा सावधान नीचे आ गए, और ये शुक्रवार करके उस समय मैगजीन थी बड़ी उसमें छपा था, और वो तानाशाही के खिलाफ था, क्या आप तानाशाही को पहचानना सीखी जी। अब उन्होंने क्या, वो संपादक जी ने खेल उसमें ये किया कि उस तानाशाह पे पूरा आर्टिकल तानाशाह को लेके था कि आप सावधान रहिए आप ऊपर दिख रहे नीचे आ गए, उसमें मोदी साहब की फोटो छाप दी और जनरल की फोटो बना के मोदी साहब की फोटो छाप दी, और वो अब उस पूरे आर्टिकल की दिशा बदल गई कि साहब मोदी खिलाफ होगा आर्टिकल इस तरह का, और मुझे पद्मश्री मिलने वाला था तो मुझे बाकायदा प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरीट में एक मेरे कोई पसंद, मैं जानता नहीं था आज भी नहीं जानता उनको, बाद में कभी नहीं मिला, वो मुझे पसंद बहुत करते थे, उन्होंने मुझे बाकायदा फोन किया, एक सीनियर IAS अफसर, कि सर ये क्या लिख रहे हैं आप अभी फिलहाल, मैंने कि नहीं आप पढ़ी, अगर आपको लगा कि मोदी साहब खिलाफ है तो आप पढ़ी, क्या वो मोदी साहब खिलाफ है, ये कोई इस्तेमाल करने की चीज है, किसी ने और किया है, वरना ये मोदी साहब खिलाफ नहीं है जी। और मैं ये सोच के नहीं लिखता सर कि मेरे को इन दिनों पद्मश्री के लिए मेरा नाम कहीं कंसिडर हो रहा है तो कौन बुरा मान जाएगा, मैं नहीं कर पाता ऐसा, तो सॉरी मैंने लिखा तो नहीं है वैसे, ये किसी व्यक्ति के खिलाफ है ही नहीं, मैं एक जनरल उसमें जो बातें की है, फिर उन्होंने बाद में फोन किया कि नहीं डॉक्टर साहब हमने पढ़ा, मुझे किसी ने बाकायदा उसी दौरान पॉलिटिक्स राइटिंग कितनी होती है किसी ने कटिंग भेज उनको,
कि आप इनको पद्मश्री के लिए कंसीडर कर रहे हैं, देखिए ये तो ये है सरकार के खिलाफ है। तो उन्होंने फायदा उस पर पढ़ के नोट लगाया कि ये नहीं ऐसा है। तो आप जो लिखते हैं अगर किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ नहीं लिख रहे हैं और आप अपने लेखन में बहुत ईमानदार हैं, साफ लिख रहे हैं, तो साफ चीजे को भी आदमी बर्दाश्त करते हैं। कबीर को आदमी बर्दाश्त करता था, कबीर सब नाराज हो रहते थे पर मुसलमान भी बर्दाश्त करते थे, हिंदू बर्दाश्त करते थे। कबीर का ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा समय था और कबीर से सब खुश रहते थे, बहुत विवाद में रहते थे, पर कबीर को हर आदमी जानता था कि यार ये इतना सच बोल रहा है। जब आप इतना सच बोलें कि वो बिल्कुल 100% सच हो, तो फिर कोई आपसे एक निश्चित सीमा के आगे नहीं कर सकता। आपकी राइटिंग के बारे में आया ज्ञान जी, मैं एक चीज, क्योंकि हम शुरुआत से बात कर रहे हैं, व्यंग की बात कर रहे हैं, हमने जोशी जी की बात करी, हम इस ट्रेडिशन की बात कर रहे हैं और ये व्यंग और बुंदेलखंड की बात कर रहे हैं जहां से आलावाद भी आता है। बुंदेलखंड में ही कहा जाता है कि बाप का बैरी नींदो सोए वाको जीवन को धिक्कार। लेकिन जो आप जो एक लाइट हार्टेड व्यंग पे लेकर के आते हैं, जहां आप सोशल कंडीशंस के उसमें जो है आप एक तान देते हैं, जहां पे पता नहीं चलता है कि भाई क्या क्या किया जाए, बिन्नो के ऊपर जैसे था, अब बिन्नो पे हंसा जाए, रोया जाए, उसको कहा जाए कि भाई तुम आगे बढ़ो, बीए कर चुकी हो, मतलब वहां पे एक तुम्हारे बड़े भाई साहब हैं जो बेचारे गुच्चन दसवीं नहीं पास कर पा रहे हैं। तो जब आप व्यंग की बात करते हैं सर, एक तो पॉलिटिकल सैटायर की आपने बात करी जो आर्टिकल्स में आता है, लेकिन जब आप नॉवेल्स की बात करते हैं तो सर व्यंग की क्या खासियत है, क्या क्या चीजें, अगर एक कोई यंग राइटर सुन रहा हो तो व्यंग में उसको क्या देखना चाहिए? एक आपने जरूर बताया कि ऑनेस्टी ऑफ पर्पस, एकदम खुल करके ऑनेस्टी, लेकिन उसके अलावा भी व्यंग का कुछ होगा, क्योंकि एक तनाव बना रहता है जहां आप नेक्स्ट लाइन फिर से पढ़ना चाहते हैं, फिर से गुदगुदी होती है, हर बार पढ़िए हर बार गुदगुदी होती है उसमें। तो आपके हिसाब से क्या क्या देखना चाहिए कि व्यंग बरकरार रहे? मैं आपसे कहूंगा कि ये प्रश्न बहुत बार कई तरह से पूछा जाता है, व्यंग क्या है, व्यंग के क्या तत्व हैं, ऐसी बातें बहुत सारी बहस में आलोचक लोग तो करते ही रहते हैं और कई लोग केवल ये प्रश्न पूछते हैं। आपने बहुत बड़े अलग ढंग से पूछा और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर आप कैसे एक व्यंग पैदा कैसे होता है, क्यों परसाई जी का व्यंग अलग है, हरिशंकर परसाई बहुत बड़े राइटर, शरद जोशी अलग, रविन्द्रनाथ त्यागी अलग, श्रीलाल शुक्ला अलग, फिर उर्दू की एक बड़ी लंबी परंपरा है, एक से एक राइटर हुए हैं, उन सबका कहने का ढंग अलग है। तो कहन का एक ढंग भी व्यंग कहला सकता है, पर व्यंग केवल कहन का ढंग नहीं है कि आप जिस ढंग से कह रहे हैं, व्यंग अंततः एक थॉट तो है। बिना विचार के आप कितना भी अच्छी भाषा इस्तेमाल कर दें, कितना भी मजाक का आप उसमें कितने भी आप ह्यूमर पैदा कर दें, मैं हमेशा कहता हूं कि विचार के बिना व्यंग वो है जैसे जो एक हमारे हिंदू में ट्रेडिशन है, सधवा स्त्री मर जाती है तो उसे पूरे सजा धजा के और फिर उसे भेजा जाता है चिता स्थल पर, मरघट में भेजते हैं। तो ये वो वाला राइटिंग है जहां आपने एक मृत शरीर को सजा दिया है भाषा से जी। तो उसमें जान होनी चाहिए, आप जो कह रहे हो उसमें जान होनी चाहिए। अगर आप में ये फ्रीज हो गया शायद सर, आपकी आवाज आ रही है। अच्छा चलिए फिर ठीक है, ठीक है, कुछ इंटरनेट के कारण हुआ है। तो ये केवल व्यंग कहना मतलब, कई लोग हैं जो थोड़ा सा अच्छा चुटकुला कह लेते हैं, चुटकुला लिख लेते हैं तो वो सोचते हैं कि हम तो व्यंगकार बन सकते हैं। नहीं, व्यंगकार के लिए आप में व्यंग दृष्टि, जो शुरू में आपसे बात मैंने की, आप में वो व्यंग दृष्टि है या नहीं है। आप में अगर वो व्यंग दृष्टि नहीं है तो आप व्यंगकार नहीं बन सकते, आप में वो चीजों को देखने की समझ होना चाहिए और उसके लिए बहुत अध्ययन चाहिए आपको, जीवन में जीवन देखने का, जीवन से गुजरने का, फिर आपके सारे धर्म ग्रंथ आपके पढ़े हों, थॉट, अब जैसे आपने, मैंने विवेकानंद भी पढ़ा, मैंने मार्क्स भी पढ़ा, मैंने, तो आप, आपका अध्ययन क्या है जिससे आपकी आंखें खुली हैं कुछ जीवन के बारे में कि नहीं। मेरी आवाज आ रही है? हाँ, आपकी आवाज एकदम क्लियर आ रही है सर। तो आपका, आपको एक बड़ी तैयारी है व्यंग लिखने, ये व्यंग यो नहीं कि मुझे चुटकुला लिखना आता है, मैं चार महफिल में बैठता हूँ, लोगों को हंसा देता हूँ, वो व्यंग नहीं है। बस इस भ्रम से निकल आइए, वो पहला, हर व्यंग में एक विचार चाहिए, अगर विचार नहीं है तो व्यंग नहीं जी, आप व्यंग बना नहीं सकते। वो ऐसा नहीं, आपके अंदर एक पूरा कॉन्सेप्ट है कि नहीं लाइफ का,
जिस विषय पे लिख रहा है उसका क्या कॉन्सेप्ट है आपका, जब आपकी वो समझ ही नहीं है तो आप दूसरों क्या समझदार बनाएंगे लिख के। तो व्यंग एक बड़ा बड़ा कठिन विद्या है, और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहूंगा कि व्यंग जो है हर भाषा में, इसी में नहीं, हिंदी में नहीं, हर भाषा में व्यंग, हर भाषा में व्यंग, व्यंगकार बहुत कम हुए, इंग्लिश में भी, अंग्रेजी के भी गिने चुने व्यंगकार, आप नाम ले लीजिए ऊपर से लेके नीचे, मैंने तो बहुत, हास्यकार में तो पीजी वुडहाउस को ले लीजिए आप, जेरोम को ले लीजिए, अभी भी जेरोम को 100 साल पहले हुआ है, हम जेरोम को आज भी नाम लेना पड़ता है क्योंकि उसके बाद वैसा किसी ने लिखा नहीं जी। बहुत समरसेट मॉम को हम कह ले कुछ हद तक है, पर आप देखिए ना, आप चेकअप पे जाइए तो चेकअप तो रशियन राइटर होंगे, चेकअप के उसमें व्यंग ढूंढ लीजिए, पर व्यंग बहुत कम है, व्यंगकार बहुत कम है, व्यंग एक बहुत कठिन आर्ट है, साधना और लगातार लिखना जी। एक कठिन आर्ट है जी। मुश्किल है जरा व्यंग को, तो केवल आप अच्छा सा बोल लेते हैं, आप कुछ चुटकुलेबाजी कर लेते हैं, आप कुछ एकाध जिसे हम कहते हैं जो क्रैक करना आपको आता है, तो आप व्यंगकार नहीं है जी। आप एक परफॉर्मर हो सकते हैं, एक महफिल को लूटने वाले कुछ चुटकुले आपने सीख रखे हैं, पर एक पर्टिकुलर सिचुएशन को किस निगाह से एक बात है जी, वो व्यंग है। अगर आपको लिखने का समझ नहीं है जी, तो सॉरी आप व्यंगकार नहीं बन सकते जी। थैंक यू ज्ञान जी, आपने जो अपना वो दिया, एक्चुअली बात करने को तो बहुत कुछ है, क्योंकि अगर अलीपुरा पे ही सिर्फ डिस्कस करते रहे तो 2-4 घंटे तो निकल ही जाएंगे उसमें, लेकिन हमारा टाइम भी थोड़ा सा है और दिख भी रहा है, हमें थोड़ा सा फ्रीज हुआ है, आपको भी 1 घंटे का ही था। तो ऑन बिहाफ ऑफ आर ऑडियंस, ऑन बिहाफ ऑफ साहापीडिया एंड कल्चर फॉर ऑल एंड ऑल द टीम, आई वुड रियली लाइक टू थैंक यू सर फॉर लेंडिंग योर टाइम टू गिव अस not just your views but share with us your experiences that have come about. So and we are hopefully looking forward, because hindi ki jo kitabe hain wo kabhi kabhi piche chhut jati hain, to ye jab translations aate hain to usme log they are able to discover a lot more nuance than is what is available today in popular culture. To hum ummeed karte hain ki baki bhi aapki jo kitabe hain especially jo apne abhi humna hamara pagal khana aur ये इनके अनुवाद चल रहे हैं जी, तो आएंगे तो इस जनरेशन को बहुत पसंद आएंगे, क्योंकि मेरे लाइफ के बारे में बात की है मैंने उसमें, कहीं कोई आप उसमें ये नहीं कह सकते कोई भी कहानी पुरानी नहीं हो जाती सर, प्रेम कहानी हमेशा नई है। तो बस ये जीवन से प्रेम की कहानियां हैं जो मैंने व्यंग में कही है, वो किस तरह से भी कही है तो वो हमेशा पाठकों को बांधेंगी, चाहे 10 साल बाद भी उसका अनुवाद हो, ऐसा मेरा विश्वास है। और क्योंकि ये किताबें आज भी मैं इतने साल बाद कहीं जाता हूँ तो इनके बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं, 1984 के बाद 1994 शायद मैंने नरक यात्रा लिखी थी, फिर 98 में शायद मेरी बारहमासी आई थी, तो फिर मरीज का आया एक, फिर पागल खाना आया, फिर तो हर दो तीन साल में एक किताब आपकी आ रही है, पर आज भी जो मेरी पहली किताब थी नरक यात्रा उस पर आज भी बात होती है और लोग सवाल पूछते हैं, तो कहीं की ईमानदारी से जीवन को आपने देखा और रचा है कागज पे तो पकड़ता है, मेरा ये विश्वास। मैंने कभी लेखन की पॉलिटिक्स में मैडम पढ़ा ही नहीं, मुझे नहीं मालूम है कि मुझे कहाँ से पुरस्कार वगैरह मिल गए, मैंने कभी कोई कोशिश नहीं की, बस मैंने लिखने पर जोर दिया। तो मैं आज भी अपने पाठकों से और अपने मित्रों से जो सुन रहे हैं कहना चाहूंगा, बस ईमानदार रहिए आप जिस काम में कर रहे हैं और चीजें अपने आप आती जाएंगी, कहीं आपको कोशिश नहीं करना पड़ेगी अलग से, गलत किस्म की चोर दरवाजे नहीं तलाशने होंगे आप जाने के लिए जी। बहुत धन्यवाद आपका जी, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञान जी हमारे पूरी साहपीडिया की टीम की तरफ से, एंड थैंक यू सो मच सर, थैंक यू वेरी मच, नमस्ते नमस्ते।